बड़ी दबा। उद्या उठी काट, उठी काट, उठी लो थोड़ी सी, उठी दबा। सीधी सीधी ले ला, सीधी सीधी। अब भाई यहाँ थोड़ी डलान भी एकदम फटी आ सके तो जिसको कहें सीधी सीधी आवा दो, ये पहाड़ों पे लगे। जाबा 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 जाबा। गुट्टी कौन ट्रैक्टर वहाँ देख जा एक बार यार। हट जाओ हट जाओ हट जाओ। जाबा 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 जा कर दो खाली कर दो। थोड़ी सी सीधी जाती है ना, तुम्हारी चल जाती। कोई बात को ना। कोई नहीं, एक जगह पर रुक जाना तो धीरे धीरे लेंगे। अड़ी आ जाऊँ जट को दो सरपंच साहब, थोड़ी सी बज रही है। होगी खाली, थोड़ी सी है आगे लियो। जट को बुद्धि है, जट को लो पाँच ले ले होगी खाली ले। कशा गेयर में चलाओ जी ट्रैक्टर ने आया बढ़िया कंप्लीट ट्रैक्टर जी को काल भी 2 बार फंसा दी ना। और मेसी तो ना फंस रही हो, ये फार्म ट्रैक फंस रही हो जी। हाँ सर बताओ। उठी दबा थोड़ी सी आबाद आबाद आबाद, अरे आबाद है। बस सीधी कर ला। उठी दबा रखना, जाबा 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 जाबा। अरे यार तू भी टाइम पास कर रहे बोले यार। जाबा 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 सीधी जाबा। उड़ी चदरा को ध्यान रखना जो। अरे चद्दर तो ना हटाएगा ना ऊपरा।
कर खाली करा ना पाचेला पाहिजे जटकाजू अरे पाचेला पाचेला नाही होणार ड्रायव्हर आहे